सुबह होते ही कौवा वहां से रोता हुआ चला गया, लेकिन वो अपनी दोस्त मैना को अकेला नहीं छोड़ना चाहता था। इसलिए वो जंगल से लकड़ियां और तिनके लाकर उसी पेड़ से कुछ दूरी पर अपना घोंसला बनाने लगा। जब मैना ने ये देखा तो उसे बहुत बुरा लगा कि कौवा उसके पास ही अपना घोंसला बनाकर रहने लगा है। कुछ दिन बीत गए, लेकिन मैना ने कौवे से बात ही नहीं की, क्योंकि अब उसे कौवा बिल्कुल पसंद नहीं था। एक दिन मैना दाना चुगने के लिए जंगल में दूर निकल गई। वहां उसकी मुलाकात एक रंग बिरंगे तोते से हुई। तोते ने पूछा, तुम यहाँ अकेली क्या कर रही हो? यहाँ तो दाना भी बड़ी मुश्किल से मिलता है। मैना बोली, हाँ, मैं अक्सर अकेले ही दाना ढूंढती हूँ। अब तो मुझे इसकी आदत हो चुकी है। धीरे धीरे दोनों में बहुत सारी बातें होने लगी। तोते ने पूछा, क्या तुम मेरी दोस्त बनोगी? मैना ने कहा, हाँ। कुछ ही समय में दोनों गहरे दोस्त बन गए। फिर तोते ने कहा, हम दोस्त तो बन ही गए हैं, क्या हम साथी भी बन सकते हैं? इसके बाद तोते ने कहा, क्या तुम मेरे साथ मेरे घर चलोगी? मैना बोली, चलो। तोता उसे अपना घोंसला दिखाने ले गया, जो एक पेड़ के नीचे बना हुआ था। मैना ने पूछा, तुम यहाँ अकेले रहते हो? तोते ने दुखी होकर कहा, हाँ, मैं यहाँ अकेला ही रहता हूँ। एक भयानक आंधी में मेरा परिवार मुझसे बिछड़ गया था। ये सुनकर मैना ने कहा, तुम मेरे साथ चलो, मेरा घर सुरक्षित है और हम वहाँ एक साथ रहेंगे। फिर दोनों साथ साथ मैना के घोंसले की तरफ चल पड़े। घोंसले को देखकर तोता बोला, मैं कई जगह रहा हूँ, लेकिन यहाँ आकर पहली बार घर जैसा एहसास हो रहा है। मैं तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ। फिर दोनों एक साथ घोंसले में बैठ गए, लेकिन ये सब कौवा दूर से देख रहा था। ये देखकर उसके दिल में बहुत जलन और दुख हुआ। कौवा मैना से बोला, आखिरकार तुम्हें अपना साथी मिल ही गया। तुम उन दिनों को भूल गई जब हम दोनों साथ खेलते थे। तुमने हमारी दोस्ती को भी भुला दिया। मैंने सोचा था कि हम हमेशा साथ रहेंगे, लेकिन तुम्हें तो अब मेरी जरूरत ही नहीं रही। शायद गलती मेरी ही थी, मैंने दोस्ती को ही अपना घर समझ लिया था। फिर कौवा दुखी होकर बोला, अगर तुम्हें मेरी कमी का एहसास नहीं है तो एक दिन मैं तुम्हें अपनी कमी का एहसास जरूर कराऊंगा। ये कहकर कौवा बहुत उदास होकर वहां से उड़ गया।